ये देखिए प्रकृति का नज़ारा, कितना सुखद अलबेला मौसम हुआ है। प्रकृति अपने रूप में जब आ जाती है तो हम सारी दुनिया को, जो गर्मी से जूझ रहे थे, एसी कूलर सब फेल हो जाता है, उनके आएंगे। अब उनकी एसी देख लीजिए, चल रहा है, लग रहा है ऐसा लग क्या ठंडपन आ रहा है। वाह रे प्रकृति, तू धन्य प्रभु। इस समय 3:15 हो रहा है। ये दृश्य गाजीपुर के सोनहरिया गांव से आपको दिखाया जा रहा है। धन्यवाद।